अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। व्लॉग तो नहीं देख रहे, बाकी क्या ही बोले हम। न्यू व्लॉग बना रही हूँ, काफ़ी दिनों बाद आज दिल किया, मैंने कहा चलें आज थोड़ा सा व्लॉग बनाते हैं। घर में बैठे हुए हैं, मेस क्रिएट किया हुआ है, दिल ही नहीं कर रहा कुछ भी करने का आज तो। अम्मा इज गोइंग टू विलेज, बल्कि जा चुकी हैं, गोइंग टू क्या है, गोन टू विलेज। और हम बैठे हैं यहाँ पे, मैं जज़ा एंड तजरियान। जैसा तजरियान फनी वीडियोस देख रहे हैं टैब पे और मैं व्लॉग बना रही हूँ। ये पीछे आप आराम से। ये रही हमारी हमारी व्हाट इज योर नेम? तजरियान। जी जी, ये तजरियान मैडम थी। जज़ा मैडम जो है वो मसरूफ है टैब में, दिखाती हूँ मैं आपको। यार कैमरा ही नहीं कन्वर्ट हो रहा। ये रही जज़ा एंड तजरियान। आराम से। जैसा ये इस टाइम खाते हैं रस। हाँ। वापस रखो, वापस रखो, किचन में रख के आओ, जाओ इसको। इसने भी खाया तो मैं क्या करूं? वापस रख के आओ किचन में। हर चीज मेरे मत्थे मार देते हो, उठो। क्या है? ये देखें, ये मेरी बात नहीं सुन रही। उठो, शाबाश, रख के आओ। गुड गर्ल हो ना, गुड गर्ल हो ना। रोना नहीं, हंसना है, हंसना। हम खबर आप। बहुत कोशिश कर रही हूँ व्लॉग बनाने की, बट नहीं बना पा रही। मैं राजा भट्ट थोड़ी हूँ कि रोज़ मेरा व्लॉग अपलोड हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये मेरे कौन से मिलियन में व्यूज़ आ रहे हैं, जब आएंगे तब हम रेगुलर करेंगे। अभी तो पिछले 5-6 दिन से कोशिश कर रही हूँ, एक व्लॉग पूरा नहीं हो पा रहा। गला ख़राब है शदीद। और जो शांति पीने के बाद फिर हम पता है क्या करते हैं, फिर हम करते हैं ये। कोशिश कर रही हूँ कि व्लॉग बनाऊँ, बट 3-4 दिन से बुखार ने ऐसा लपेटा हुआ है कि व्लॉग तो बन ही नहीं ना रहा, दूर की बात है। उसके अलावा पूरा घर मैस किया हुआ है, कुछ भी संभाला नहीं जा रहा, बहुत ज़्यादा मैसी हुआ हुआ है। अम्मी भी नहीं है, अम्मी गाँव गई हुई हैं, बेसिकली कुछ काम था उनको। और बच्चे और मैं घर पे हैं, उसके अलावा बड़े भाई आए हुए हैं, तो बस खाने पकाओ, सही थकाने वाला काम है नहीं, सारा मेरे सर है, मेरे से और कोई काम नहीं हो रहा आजकल। हमें जो है ना नींद नहीं आ रही और हम और कुछ नहीं कर सकते। मेरा फेवरेट सॉन्ग डोंट टॉक अबाउट ब्रूनो। सुबह के 6 बजे हम ये कर रहे हैं और कुछ है ही नहीं कर। अभी बोलो, क्या बोल रही हो? क्या बोल रही हो? कुछ मंगवाए ना। सुबह 6 बजे क्या मंगवाऊं मैं? आज सो रही है। सुबह 6 बजे कुछ ऑर्डर नहीं होता। इस टाइम अजीब गंदे से चने और वो पराठे आएंगे, और वो उससे अच्छा हम घर के पराठे खा लें। वो नहीं जी, और कुछ नहीं आने वाला इस टाइम। इस टाइम कोई KFC वगैरह का टाइम भी नहीं है। ड्रीम्स विल बी। हमारे पास कोई है भी नहीं जिसको हम मिस कर सके। सो सैड। जिंदगी का कोई मकसद नहीं रहा यार, कुछ है ही नहीं करने को। बैठे बैठे हमारी डबल चेन होती जा रही है बस, और कुछ नहीं है। कमाना कुछ नहीं है, और बस ऐयाशी भी हमने पूरी पूरी करनी है। वही वाली बात होगी, मुझे याद आ गया कि सैलरी इतनी सी होती है और लुटाते हम इतना है, बाकी कहाँ से आता कुछ नहीं पता।
सुबह मिलते हैं। सुबह नहीं, सॉरी, सुबह तो हो चुकी है। तो हम मिलते हैं दोपहर को, क्योंकि अभी हम सोएंगे तो दोपहर को ही उठने वाले हैं। तो संडे चलता है। सुबह के बज रहे हैं 7। घर में सब बीमार हैं, खांसियों की आवाज़ आ रही होगी आपको। सुबह इश्क, इस शरारतों को देखो, इस सब पूरी आंखें खोली हुई इसने। इधर देखो। एक और बार म्याऊं कर दो, एक और बार। अच्छा, गुस्से में है मैडम। क्या है, गुस्सा किस चीज़ का है? इधर करो। नो, मार खानी है मेरे से। इसको लग रहा है मैं इसको नहाने लेके जा रही हूँ, जबकि आज नहलाना है इसको मैंने दिन में, मगर अभी नहीं। चलो अब मैडम ये खड़ी है, देखिए। ट्रीट के पीछे पागल बच्चा। आयत को है बुखार। आयत आज स्कूल नहीं जा रही और जज़ा जा रही है ना। सारा काम करके आना ताकि आयत भी आपके साथ कर सके फिर। सारा काम करती। ठीक है। मैं कल ना वाफियतामा का टेस्ट दिया, आज मेरे फुल मार्क्स, कल मेरे फुल मार्क्स आए थे, परसों दिया था टेस्ट। गुड। कल परसों आपके कितने आए? 5 पूरे? मेरे भी। वाह। वाफियतामा में आज इस मंथ की असेसमेंट्स कब आ रही हैं? पता नहीं, दिसंबर में आ रही है ना। स्माइल। बुखार में स्माइल भी करते होते हैं, ये क्या है? मैंने स्माइल करने का कहा था। हमने घूमने की वीडियो नहीं बनाई। हमने की है जज़ा ऐद की शॉपिंग, हम वो भी दिखाएंगे सफ़र, है ना। कौन दिखाएगा? मैं। आयत अपने दिखाएगी, जज़ा अपने दिखाएगी। इस दफ़ा तो आयत के ज़्यादा आए हैं, पता है। जैसा कि 2 जीन्स आई हैं, आयत की 3 जीन्स आई हैं। मैं